तो गाइस वेलकम बैक टू द वीडियो। और आज की वाली वीडियो में आपको बताने लगा लोकी क्राफ्ट का मेरा 2 घर जो मैंने बनाए हैं। तो चलो इस घर से शुरुआत करते हैं। ये पहले अपना फार्म बना रहा था, लेकिन फिर मन उड़ गया तो मैंने पूरा फोड़ दिया फार्म को। ये अपने एकदम वफादार कुत्ते, एकदम ही वफादार है इधर। और आपको एक और चीज़ दिखाऊँ, मैजिक है उधर। तो इतने सारे कुत्ते उस फार्म पे। चलो पहले तो आपको घर का टूर दे देता। ये अपना घोड़ूलाल, यहाँ से एंट्रेंस, ये से टाइम पास। और ये देखो एक और एक, ये अपना मेन लिविंग रूम जो क्या बोलते हैं। इधर से ये व्यू है अच्छा सा। और ये पहले वो लोग पानी के ऊपर बना है, सोफा को बना रहा था ना। और शायद यहाँ पर से ऊपर जाए चेस्ट रूम बोल सकते आप। सब पूरे चेस्ट खाली है वैसे, अभी तो भरेंगे धीरे। ये मेरा रूम मेन, ये अपना थ्रोन, भाई साहब थोड़ा और चेस्ट, ऐसे टाइम पास सा रूम। और इधर ये बेड और वो सब। यहाँ से भी एक बालकनी है, डायरेक्ट पूल, पूरा रिवर है। और ऊपर दिखा दो आपको। ये देखो ये अपना टेरेस। और अब तीन चार वॉच टावर है। एक सब अटैच है, बस एक नहीं अटैच है। ये देखो दूसरा वाला, यहाँ से नीचे भी जा सकते हैं। और इधर से ये अटैच है। ये दूर से भी दिख रहा अपना घर, क्योंकि फिर यहाँ से भी नीचे जा सकते हैं। और ये वाला एक और एक, और पर ये वाले से अटैच नहीं किया, थोड़ा नीचे था क्योंकि। चलो अब नीचे चलते हैं और अब दूसरा घर दिखा दो आपको। तो चलो आपको दूसरा घर दिखा दो। तो ये हम आ चुके दूसरे घर के आगे। और ये थोड़ा अंडरग्राउंड टाइप है। यहाँ पर स्विमिंग पूल, ये बोर्ड भी पड़ी अंदर, निकाल कैसे नहीं समझ रहा। इंडोर स्विमिंग पूल। फिर ये एक और रूम, यहाँ चर्च पड़ा है। यहाँ से मैजिक है, मैं आपको बाद में दिखाऊंगा, तो पहले आगे देख लेते हैं। फिर ये हमारा बाथरूम टाइप मैंने बनाने का ट्राई किया था थोड़ा। ये पानी बाथटब, फिर ऐसे किचन है। ऐसे तो ये कुछ खास नहीं है। ये अपना ओवन है, ये फ्रिज है, ट्राई किया बनाने का मैंने। और अब आपको एक और एक रूम दिखा दो, मेन रूम ये वाला। ये थोड़े से चेस्ट और यहाँ पर बेड और ये टॉर्चेस। तो चलो आपको अभी मेन जो चीज़ बताने की वो चीज़ बता। चलो गाइस चलो। तो ये देखो मैजिक, बस मैजिक देख लो, मैजिक देख लो मैजिक। और बूम, ओ भाई वो चढ़ जा भाई, नाक कटाई के डायरेक्ट स्विमिंग पूल में एंट्री गाइस। डायरेक्ट स्विमिंग पूल में एंट्री। ये वाला दूसरा घर, ये वॉक और टावर। और अब आपको मैं फार्म की तरफ ले चल। तो ये फार्म और रास्ते जाते हुए इधर ब्रिज है। और ये फार्म देखो गाइस, फार्म आ जो फार्म क्रीपर सब घूम रहे हैं। ओए ये फार्म आ गया है। ऐसे कुछ है नहीं, इतने सारे कुत्ते और घोड़े और एक पिग्स भी थे, उन्होंने इनको मार दिया है। और अब चलो आपको फार्म का एक रूम दिखाता हूँ। और ऐसे एक रूम फार्म पे सो हो सकते। तो चलो ये वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो।